8 साल पुरानी सफेद इलांट्रा को हम बना रहे हैं लाल। कैसे? चलो आपको दिखाते हैं। गाड़ी को इस तरीके से पेंट करने के लिए सबसे पहले गाड़ी के सारे पार्ट्स खोल लेने पड़ते हैं। यहाँ पर हमने खोला है गाड़ी का बम्पर, टेल लाइट्स, हेडलाइट्स, हमने गाड़ी के सभी दरवाजे भी अलग कर दिए और गाड़ी का कांच अलग करके हमने गाड़ी को डाल दिया बेस वर्क में। बेस वर्क में गाड़ी के पैनल्स को दिया जाता है शेप, ताकि पेंट होने के बाद कोई भी डेंट ना दिखे। और इसके बाद हमने गाड़ी को डाल दिया सीधा पेंट बूथ में पेंट होने के लिए। अब इस गाड़ी पर जो पेंट हो रहा है उसे कहते हैं कैंडी रेड, और इस प्रोसेस में सबसे पहले सिल्वर कलर मारा जाता है। उसके बाद जब हम अप्लाई करते हैं लैकर, तो उसमें मिक्स किया जाता है लाल कलर। कलर करने के बाद गाड़ी लग रही है एकदम कड़क। इसके बाद हम करेंगे गाड़ी पर रबिंग और पॉलिशिंग का काम, ताकि पेंट का ग्लॉस एकदम चमकता हुआ दिखे। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं कि कैसे इस 8 साल पुरानी इलांट्रा को हमने ब्रोटोमोटिव में बनाया वापस से ब्रांड न्यू।